गुरु गोबिंद सिंह जी महाराज जी के चारे साहबजादों माता गुजर कौर और शहीद सिंहों को याद करने के लिए आज हम जहां पर शहीदी सभा में जुड़ बैठे हैं सबसे पहले वो फतेह जो वजीर खान की कचहरी में वजीर खान के दरबार में सात और नौ साल के साहबजादों ने बुलाई थी आप जितने भी बैठे हैं फतेह का जवाब फतेह में देना वाहे जी का खालसा वाहे पुर्जी की फते। वाहे जी की फतेह अंधेरा दो प्रकार का होता है एक काला अंधेरा होता है जैसे अब सर्दी पड़ रही है कोरा जिसको बोलते हैं सफेद रंग का अंधेरा होता है दो तरह का अंधेरा है जब गुरु नानक साहब जी दुनिया में आए सत गुरु नानक प्रगट या मिट्टी धुंध जग चानन हुआ चाहे सामाजिक तौर पे धार्मिक तौर पे राजनीतिक तौर पे अत्याचार हो रहे थे गुरु साहब ने कहा सुन वेखो लोग ए वडान मन अंधा नाओ सुजा गुरु नानक साहब जी के बारे में भाई गुरदास जी लिखते हैं ज्यो कर सूर्य निकलिया तारे छपे अंधेर पलोआ कौन सा सूर्य ज्ञान का सूर्य आगे कहते हैं सिंह बुके मिरगावली जब शेर ललकारता है ना जंगल में तो छोटे छोटे जानवर सब भग जाते हैं जब गुरु नानक साहब जी ने दुनिया की हालात देखे बाबर ने जो खुरासान का इलाका था वो पश्चिम का जो देश था उसको दूसरे लोगों के सुपुर्द करके हिंदुस्तान के ऊपर हमला करने के लिए पहुंचा जिसमें गुरबाणी में गुरु साहब ने कहा खुरासान खसमाना किया हिंदुस्तान डराया आपे दोष ना दई करता कर मुगल चढ़ाए गुरु नानक साहब का जे कहना था जे कोई ताकतवर ताकत को ताकतवर को मारता है तो कोई रोस की बात नहीं है जे सकता सकते को मारे ता मन रोस ना हो वो जुल्म कर रहा था हिंदुस्तान के ऊपर गुरु नानक साहब ने उसके मुंह पर कहा कि तू बावर नहीं तू जावर है गुरु नानक जी को जेल में डाल दिया गया समय आया गुरु साहब सेव से वो माफी मांगता है मैं बात करना चाहता हूं उस समय की जिस के लिए हम जहां पर बैठे हैं उस समय का जो राजा था हिंदुस्तान का बादशाह था वो औरंगजेब था औरंगजेब की नीयत क्या थी जैसी नीयत होती है वैसी नीति बनती है आज जैसे बताया जा रहा है कि जैसे हम आज देख रहे हैं पूरे देश में हमारे प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी जो नीयत है उसके हिसाब से नीति है आज गांव-गांव में जादों को याद किया जा रहा है अभी हमारे पूर्व विधायक वर्मा जी बता रहे थे सारागढ़ी के बारे में घड़ियों का जिक्र है चमकौर की घड़ी, गुरदास नगर की घड़ी, जहां पर बाबा बंदा सिंह बहादुर को कैद किया गया था एक सारा घड़ी, सारा घड़ी का इतिहास फ्रांस में पढ़ाया जाता है पर अफसोस है कि चमकौर का इतिहास पंजाब के स्कूलों में भी नहीं पढ़ाया जाता है। औरंगजेब के बारे में बताना चाहता हूं चार साल का था औरंगजेब उसका पिता शाहजहां हिंदुस्तान का बादशाह बना ते घर में बहुत बड़ा कांच लेके आए पूरा परिवार उस कांच को देखने के लिए कमरे में चला गया औरंगजेब अंदर नहीं गया कमरे में ते बाहर आके शाहजहां उसे पूछता है बेटा तू कमरे में क्यों नहीं आया औरंगजेब चार साल की उम्र में क्या बोलता है ये कांच गिर जाता सब मर जाते तो राज कौन करता ऐसी उसकी नीयत थी तो उसे हम कौन सा भलाई का सोच सकते किसी से भलाई करेगा हिंदुस्तान के ऊपर अत्याचार शुरू कर दिया हिंदुस्तान के मंदिरों को गिरा दिया गया ताले लग गए मंदिरों में हमारे हिंदू भाइयों को हजारों की गिनती में रोज उनका धर्म परिवर्तन किया जाने लग गया जब कश्मीरी पंडित गुरु तेग बहादुर साहब के दरबार में श्री आनंदपुर साहब पहुंचते हैं अब उस समय उम्र कितनी है गुरु गोबिंद सिंह की नौ साल की उम्र है पिताजी से पूछते हैं पिताजी ये क्या लोग क्या मांगने आए हैं कहते हैं इनका धर्म संकट में है तो गुरु गोविंद सिंह ने नौ साल की उम्र में अपने पिता से कहा था ये बापू शीश के चप्पू से इनकी नाव लाओ किनारे में तेग का बेका बेटा होकर भी जी लूंगा तेग सहारे पे मिल जाएगा जीवन दुखियों को ए दाता तेरी कुर्बानी से मैं उजड़ जाऊं तो क्या गम है बच जाएगा देश बिरानी से गुरु तेग बहादुर साहब जी ने जहां शहादत दी मैं एक आज बात बताना चाहता हूं आपको हमारे हिंदू भाई बहुत गिनती में बैठे हैं उसने एक मन में धारण कर लिया औरंगजेब ने कि किसी भी हिंदू के माथे पर तिलक नहीं रहने दूंगा और उसके गले में जनेऊ नहीं रहने दूंगा जब शहादत होती है सबसे पहले उनके तीन सिख भाई मतीदास जी सतीदास जी और दयाला जी मती दास को फतवा दिया गया कि इनको जहां से आरे से जैसे लकड़ी काटते हैं आरे से तो इनका शरीर काट के दो फाड़ के दिया आप फोटो दे सकते हो जे माथे से इनके सिर से पूरा इनका शरीर काट दिया जाए जे माथे से जब मती मतीदास जा रहे हैं गुरु तेग बहादुर जी के पिंजरे को नमस्कार करते हैं गुरु महाराज मेरे को आगे आ दो गुरु साहब ने कहा था मतीदास मेरी बात सुन जे औरंगजेब जबरिया हिंदुओं के माथे से रंग का तिलक उतार रहा है मैं तेरे माथे से निकले हुए खून से इनके माथे पर तिलक लगाऊंगा जे इस बात की गवाही है सोलह सो पचहत्तर में मतीदास की शहादत होती है औरंगजेब सत्रह सात में मरता है बत्तीस साल हिंदुस्तान में वो रहा किसी हमारे हिंदू भाई के माथे पर तिलक नहीं उतार सका और आज तक नहीं कोई उतार सका ये मतीदास का खून था सतीदास जिनको रूई में लपेट कर शहीद किया गया जे आप फोटो देख सकते हो उनके माथे को क्यों चीरा गया क्योंकि हमें किसी के माथे पे तिलक नहीं रहने दूंगा पर गुरते बहादुर साहब कहते मैं किसी का तिलक मिटने नहीं दूंगा जे रूई से जिनेऊ बनता है रूई में सड़के सतीदास ने इस जिनेऊ को और पक्का कर दिया भाई दयाला जी की शहादत होती है उनको पानी में उबाल कर हम पानी में कोई भी चीज़ उबालते हैं आलू भी उबालेंगे तो थोड़ी देर में पानी कितना गर्म हो जाता है पर उनके शरीर को उबाल दिया गया दयाला जी को चांदनी चौक जो दिल्ली में आज है उनका शरीर अलग हो गया हड्डियाँ उनकी अलग हो गई उसके बाद गुरु तेग बहादुर साहब की शहादत हुई गुरु तेग बहादुर साहब की शहादत और इतना जोर था उस समय में सिखों के अंदर अभी मेरे सत्कार जो राजपाल जी बोल के गए हैं कि हम दो परसेंट हैं पर जे भी बोला था साथ में उन्होंने भी हम सवा लाख है एक सवा लाख है गिनती जो है तो उस समय भी गुरु साहब का जो शीश भाई जैता जी मेरे को अभी शायद बैठे होंगे हमारे भाई थे दोपहर शाम को मेरे को मिले थे हम तैयारी कर रहे थे विवेक सरसर जी बाल्मीक समाज से हैं उनके समाज के थे भाई जैता जी बाद में अमृत शर का सिख बने जीवन सिंह उनका नाम था उठाकर गुरु साहब का शीश आनंदपुर साहब लेके गए या देखो गुरु तेग बहादुर साहब के शीश को धड़ से कैसे अलग कर दिया गया पर गुरु साहब ने जो कहा था तिलक जंजू राखा का कीनो बडू कलू में साका अब उनका धड़ वहां पर था चांदनी चौक में पड़ा है लखी जी बंजारा उनका धड़ उठाकर अपने घर ले जाते हैं उनका घर जहां पर आज गुरुद्वारा रकाबगंज साहब है दिल्ली में अब घर में जाके अब बाहर करते हैं तो फौज ढूंढ रही है अपने घर में अपने जितने नए नए बस्तर हैं निकाल के उसके ऊपर गुरु तेग बहादुर साहब का शीश रख से अपना धड़ रखते हैं और उसका संस्कार कर देते हैं घर में घर को आग लगा देते अब बहुत अमीर लोग थे आसपास के लोगों में हलचल मच गई तो कहने लगे हैं कि ना घर बचा है ना समान बचा है लक्की शाह के घर को आग लग गई है ना घर बचा है ना समान बचा है लक्की शाह कहता धीरे बोलो इसके करके तो हिंदुस्तान बचा है ना घर बचा है ना समान बचा है कहते इसके कारण तो पूरा हिंदुस्तान बचा है उसके बाद गुरु गोबिंद सिंह जी महाराज ने खालसा पंथ की साजना की उन लोगों को जो लोग चिड़ी उड़ती थी डर जाते थे कवि ने लिखा है काम हमारा तोले तकड़ी नंगी करद कभी ना पकड़ी चिड़ी उड़े हम ही डर जाए मुगल से कैसे लड़ पाए गुरु साहब गुरु गोबिंद सिंह ने कहा था चिड़ियों से मैं बाज तड़ाऊं गिदड़ों को मैं शेर बनाऊं सवा लाख से एक लड़ाऊ तबे गोबिंद सिंह नाम कहो और करके दिखाया चमकौर के मैदान में दस लाख की फौज और चालीस सिंहों ने मुकाबला किया पर वहां से भी गुरु गोबिंद सिंह चले गए थे पांच प्यारे ने हुक्म दिया गुरु साहब ने कहा था बहुत जोर लगाया आनंदपुर को घेरा डाल के रखा सात महीने सरसा भी में भी नहीं पकड़ सके चमकौर में भी नहीं पकड़ सके गुरु गोबिंद सिंह जी महाराज जिन्होंने चमकौर की जो लड़ाई है आप कभी जाओ कभी कभी मेरे भाई जो जाते भी हैं चमकौर जोगी अल्लाह जहार खान एक मुसलमान हुआ है कवि है उसने लिखा कि जे कोई तीर्थ है ना हिंदुस्तान में वो चमकौर में है कहता है बस एक हिंद में तीर्थ है यात्रा के लिए कटाए बाप ने बेटे जहां खुदा के लिए अठारह साल और चौदह साल के बाबा अजीत सिंह बाबा जुझार सिंह देखो ना कितना बड़ा दिल होगा हम भी सब बच्चों वाले हैं जितने बैठे हैं जब कोई बच्चा बीमार हो जाता है ना डॉक्टर के पास लेके जाते हैं तो जब डॉक्टर बोलता है इंजेक्शन लगेगा तो हम भी ऐसे अपना शरीर इधर कर लेते हैं जो गुरु गोबिंद सिंह था जो अपने बच्चों को शहीद होने के लिए अपने हाथों से तैयार करके भेजते हैं उसके बाद सरहद की बात करता हूँ जब कैद करके माता जी और साहबजादों को ले लेके जा रहे हैं कचहरी में और जो वजीर खान सूबेदार था बड़ा खुश था भी आज मैं औरंगजेब को एक तोहफा दूंगा भी उसके बेटे गुरु सिंह के बेटे उनकी माता मेरे हाथ आ गए हैं अब गुरु गोबिंद सिंह उनको छड़ाने के लिए आएगा हाँ गुरु साहब प्यार करते थे बच्चों से पर मोह नहीं करते थे उन्होंने तो तैयार करके भेजा इतनी ताकत दी है आज हमको जो जहां से सीख के जाना है वो खड़े थे दीवार में खड़े थे आज हम कहा खड़े हैं हम अपनी कौम के लिए अपने देश के लिए क्या कर रहे हैं दो लड़के शहीद हुए हैं दो के शहीद हुए हैं दो खड़े थे दो लड़े थे पर झुके नहीं थे वो झुक जाते तो आज वीर बाल दिवस नहीं मानता झुक जाते तो ना कौम का नाम होता जब शैव जादों को अंदर लेके गए सासंगत जी सात और नौ साल के अब जाते हैं दरबार में उनको लालच भी दिए गया उनको डराया भी गया कितना कि समय लगता है सात और नौ साल के बच्चों को मारना और समय नहीं लगता कि उन मुगलों ने शेखजातों को सीर कर सकते थे पांच मिनट नहीं लगते पर जो उनकी सोच थी सोच ही बदलना चाहते थे सोच ही बदलना चाहते थे तीन दिन लग गए उनको सोच बदलने के लिए भी इनकी सोच चेंज कर दो कोई तो कह दे कि मैं इस्लाम कबूल करता हूं पर वो छोटे साहब जाते उन्होंने कहा कि हम झुकने के लिए थोड़े आए हैं उनको शर्त रखी कि आप मुसलमान बन जो वजीर खान बोलता है तो बाबा फतेह सिंह जो जिनकी उम्र सात साल की है कहते हैं वजीर खान तुम मुसलमान नहीं है बोले शक मैं तो मुसलमान हूं पांच वक्त नमाज पढ़ता हूं तो हमारी तो गुरबानी कहती है मुसलमान मोम दिल होवे वो तो मोम का जैसा दिल होता है मुसलमान का हमारा कसूर क्या है झुकाने के लिए करा गया ना उन्होंने दरवाजा बड़ा बंद कर दिया छोटी खिड़की खोल दी साहबजादे अंदर आएंगे अपना सिर झुकाएंगे नहीं झुके और जाके क्या बोलते हैं वाहेगुरु जी का खालसा वाहे जी उनको नहीं बोला था आपस में बोलते हैं जोरावर सिंह फतेह सिंह फिर मैं बोल रहा हूं जितने आप बैठे हो जहां तो कोई हम कोई का किसी से डर तो नहीं है ना आपको जहां तो हम बोल सकते हैं ना वाहिगुरु जी का खालसा वाहे गुरु जी की फतेह जब उन्होंने उस समय में उन्होंने कहा कि इनको इतना परेशान किया जाए उनको खाने को नहीं दिया गया एक बुर्ज था एक बिल्डिंग थी एक फुट धरती से वो गर्मियों में भी ठंडी रहती है उसको ठंडा बुर्ज कहते हैं और ठंड बुजुर्गों भी लगती है बच्चों को भी लगती है ना कपड़ा दिया ना खाने के लिए दिया ना पहनने के लिए दिया पर अंदर उनके बहुत प्यार था परमात्मा के प्रति और गुरु गोविंद सिंह का खून था उन्होंने कहा था कि आप सोच रहे हो कि हम बच्चे हैं उन्होंने कहा और वजीर खान सुन ले हमें फूल मत समझना हम कांटों से भी तीखे हैं सर कटा सकते हैं जे अब्बा से सीखे हैं मैं आपको सुनाना चाहता हूं कविता जो बाबा फतेह सिंह बाबा जोरावर सिंह ने कही थी सरंद के सूबे सुन ले जरा क्यों जान का सौदे करते हो जो जान से आन प्यारी है उस आन का सौदा करते हैं सरंद के सूबे सुन ले जरा क्यों जान का सौदा करते हो जो आन से आन प्यारी है उस आन का सौदा करते हो तेरी ते का हमको खौफ नहीं ते कहते हैं तलवार को तेरी ते का हमको खौफ नहीं हम तो गुरु तेग के पोते हैं हमें तुम्हारी तेग का खौफ नहीं हम तो गुरु तेग के पोते हैं क्योंकि गुरु गोविंद सिंह बेटों से अरमान का सौदा करते हो जे चार दिनों के जीवन में तुम रोजे क्यामत भूल गए तुम खाके जमी पर रहकर भी आसमान का सौदा करते हो रहते तो धरती पर बातें तुम आसमान की कर रहे हो जे चार दिनों के जीवन में तुम रोजे क्यामत भूल गए तुम खाके जमी पर रह भी आसमान का सौदा करते हो जिस मौत से दुनिया डरती है हम उसको दावत देते हैं चाहे आप इतिहास पढ़ के देख लो साढ़े पांच सौ साल का इतिहास है आज तक कर नौ लाख कुर्बानियां सिखों ने दिए नौ लाख जज्बा था ये सब जातों का जिस मौत से दुनिया डरती है हम उस उसको दावत देते हैं कि मौत के दिन मेहमानों से तुम जान का सौदा करते हो एक हम बदड़क हैं जिनको सदा इस जान से आन प्यारी है एक तुम मुस्लिम होकर भी कुरान का सौदा करते हो उस वजीर खान को कहा कि तुम मुसलमान नहीं है तो गुरु गोबिंद सिंह जी महाराज के बेटे जिनकी शहादत इस देश के लिए गुरु गोबिंद सिंह ने अपने बेटों को वार दिया मेरे को पता है जहां पर हमारे आर एस एस के लोग भी बैठे हैं हमारे संघ के अंदर वो पढ़ाया जाता है चार पुत्र और पिता भी बारे ये गुरु गोबिंद सिंह जी महाराज की देन है कि लोग होते हैं ना जिनके बड़े अच्छे होते वो अपना नाम कर लेते हैं जब खुद अच्छे होते हैं उनका नाम हो जाता है जब जा उनके बच्चे अच्छे होते हैं पर गुरु गोबिंद सिंह जी महाराज के आप खुद उनके बेटे उनके पिता गुरु तेग बहादुर साहब जी जब भी जरूरत पड़ेगी हमारे वीर परमजीत सिंह जी बोल के गए हैं अब हमारे अंदर वही जज्बा है कभी भी जरूरत पड़ेगी कभी भी देश के लिए हम हाजिर हैं पीछे नहीं हटती सिख कौम आज भी बॉर्डरों के ऊपर सिख कौम बैठे हैं, क्योंकि गुरु महाराज की कृपा है गुरु महाराज की बख्शिश है मैं ज्यादा समा ना लेते हुए आखिर में ये बहुत अच्छा कार्यक्रम करने के लिए इसके पीछे क्योंकि हम गुरुद्वारे में तो मनाते हैं आज से भी मना रहे तीन सौ साल से मना रहे हैं पर दो तीन साल से जब दो साल पहले बाहर किया था हमारे महापौर जी बैठे अमृता यादव जी उन्होंने कहा कि आप अंदर करो कितनी शांति से जहाँ पर ऐसा लग रहा है कि सत्संग आज गुरु महाराज की कृपा हो रही है और खुशी की बात यह है कि पूरी सरकार की तरफ से आज का दिन जो मनाया जा रहा है हमारे भाई अमर यादव जी चार पाँच दिन पहले ही हमारे पास बैठे थे कम से कम डेढ़ घंटा बैठे रहे बातें यही हुई इतिहास की बातें हुई कि हर एक के अंदर जज्बा है ये पूरा कार्यक्रम अमर जादव जी हमारे छोटे भाई सरबजीत सिंह बिंटी राजपाल जी पूरी मेहनत बहुत उन्होंने की है और सबसे ज़्यादा मेहनत हमारे बुजुर्ग बैठे हैं सरदार दलजीत सिंह जी सवनी सुबह से जहाँ पर पूरी तैयारी में लगे हैं और नगर निगम हमारे महापौर जी पूरा सहयोग या इस कार्यक्रम के लिए दिया आभार भी किया जाएगा पर मैं अपना फर्ज समझते हुए आपका धन्यवाद करता हूँ अरदास करते हैं गुरु महाराज इसी तरह हमारे शहर में और हमारे में एकता गुरु महाराज बख्शिश करे इतनी बेनती प्रवान करना दो जकारें लगा के मैं समाप्ति करा हूँ अजीत तेजुजारण ਸਾਡਾ ਪ੍ਰਣਾਮ ਹੈ ਸਰਹੰਦ ਦੀ ਦੀਵਾਰ ਨੂੰ ਸਾਡਾ ਪ੍ਰਣਾਮ ਹੈ ਅਜੀਤ ਦੇ ਝੁਝਾਰ ਨੂੰ ਸਾਡਾ ਪ੍ਰਣਾਮ ਹੈ ਅਜੀਤ ਦੇ ਝੁਝਾਰ ਨੂੰ ਸਾਡਾ ਪ੍ਰਣਾਮ ਹੈ ਸਰਹੰਦ ਦੀ ਦੀਵਾਰ ਨੂੰ ਸਾਡਾ ਪ੍ਰਣਾਮ ਹੈ ਸਰਹੰਦ ਦੀ ਦੀਵਾਰ ਨੂੰ ਸਾਡਾ ਪ੍ਰਣਾਮ ਹੈ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ बहुत बहुत धन्यवाद